बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। स्पाइसेस फ्रॉम द किचन में आप सबको खुशामदीद। अगर आपको मेरी वीडियोस और रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल आइकन की नोटिफिकेशन पे क्लिक करें ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। आज हमारे किचन में जो बनने वाली डिश है वो है स्पैगेटी ब्लॉगनीज विद चिकन मिंस। ये झटपट तैयार होने वाली और बच्चों की पसंदीदा तरीन डिश होती है। इसके लिए सबसे पहले हमें पानी चाहिए होगा जो हमें उबलने के लिए रख देना है और इसमें हम नमक शामिल कर देंगे और इसमें हम स्पैगेटी बॉईल करने के लिए रख देंगे जिसे हमें 5 से 7 मिनट तक उबालना है। इस मज़ेदार सी स्पैगेटी बनाने के लिए हमें जो अज्जा चाहिए उसमें सबसे पहले कीमा चाहिए होगा तकरीबन आधा किलो। आप 400 ग्राम तक कीमा ले सकते हैं। इसके अलावा हमें प्याज चाहिए होगी तकरीबन 2 अदद प्याज हैं जिसे मैंने बारीक चॉप कर लिया था। इसके अलावा हमें गाजर चाहिए होगी तकरीबन 1 अदद दरमियाने साइज़ की। आप इसे कद्दूकश कर लें या फिर आप इसे जूलियन कट भी कर सकते हैं। इसके अलावा हमें 4 से 5 अदद टमाटर की ज़रूरत होगी जिसे हमें ब्लेंड कर लेना है और इसकी प्यूरी बना लेनी है। और इसके अलावा हमें टोमेटो पेस्ट चाहिए होगा तकरीबन 3 से 4 खाने का चम्मच और हमें कुटी हुई लाल मिर्च चाहिए होगी तकरीबन 1 चाय का चम्मच और हमें नमक चाहिए होगा तकरीबन 1 ही चाय का चम्मच और हमें मिक्स्ड हर्ब्स चाहिए होंगी तकरीबन 1 चाय का चम्मच और हमें पार्सले चाहिए होगा तकरीबन 1 से आधा चाय का चम्मच। ये हमें गार्निशिंग के लिए चाहिए। आप चाहें तो फ्रेश भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और हमें पिसा हुआ या कद्दूकश किया हुआ लहसुन चाहिए होगा तकरीबन 1 चाय का चम्मच और हमें इसके साथ पिसी हुई काली मिर्च की भी ज़रूरत होगी तकरीबन 1 ही चाय का चम्मच। अब हम एक कढ़ाई में सबसे पहले 4 से 5 खाने के चम्मच ऑयल शामिल करके इसमें 1 चाय का चम्मच पिसा हुआ लहसुन शामिल करके इसे अच्छी तरीके से फ्राई करेंगे। लहसुन के खुशबू आने पर हमें इसमें प्याज शामिल कर देनी है और प्याज शामिल करके भी हमें इसे 1 से 2 मिनट तक फ्राई करना है। प्याज के ट्रांसपेरेंट हो जाने पर हमें इसमें गाजर शामिल करनी है और गाजर भी शामिल करके हमें इसे 1 मिनट तक फ्राई करेंगे। हम इन तमाम वेजीज़ को तकरीबन 1 मिनट तक तेज़ आंच पर फ्राई करेंगे और इसके बाद हमें इसमें कीमा शामिल कर देना है। चिकन का कीमा भी शामिल करके हमें इसे 3 से 4 मिनट तक तेज़ आंच पर फ्राई करना है जब तक कीमा अच्छी तरीके से भुन नहीं जाता और कीमे का कलर चेंज नहीं हो जाता तब तक हम इसे फ्राई करेंगे। कीमे को हाई फ्लेम पर अच्छी तरीके से फ्राई करने के बाद हमें इसमें ब्लेंडेड टोमेटोज़ शामिल कर देने हैं और इसके बाद हमें इसमें टोमेटो पेस्ट शामिल करके इसे अच्छी तरीके से फ्राई करना है। ब्लेंडेड टोमेटोज़ और टोमेटो पेस्ट इसमें शामिल करके हमें इसे हाई हीट पर 1 से 2 मिनट फ्राई करके हमें इसमें कुटी हुई लाल मिर्च और इसके बाद नमक और काली मिर्च शामिल करके हम इसे अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद इसे कवर करके रख देंगे। कीमे को हम 10 से 15 मिनट तक के लिए स्लो फ्लेम पर पकाएंगे और जब तक ये पक जाएगा हमें इसका हल्का सा पानी इसमें रखना है। हमें इसे बिल्कुल ड्राई नहीं कर देना, हमें इसे हल्का सा जूसी रखना है। कीमे को अनकवर करने के बाद भी हमें इसे 5 मिनट तक पकाना है और इसके बाद हमें इसमें मिक्स्ड हर्ब्स शामिल कर देनी है और इसके बाद इसे अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद या तो आप इसमें स्पैगेटी शामिल कर दें या फिर आप जिस प्लेटर में आपको सर्व करना है आप उसमें स्पैगेटी डालें और इसके बाद ऊपर से इसे गार्निशिंग के तौर पर कीमे को ऊपर से डाल दें स्पैगेटी के ऊपर और इसके ऊपर पार्सले छिड़क कर इसे गरम गरम सर्व करें या फिर आप कीमे के अंदर ही स्पैगेटी को फोल्ड कर दें और गरम गरम सर्व कर सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियोस और रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट ज़रूर किया करें और शेयर करें अपने फ्रेंड्स और फैमिलीज़ के साथ और मुझे अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखें। और अल्लाह ताला आप लोगों का भी हाफ़िज़ व नासिर हो और अल्लाह ताला हर तरह की दुख तकलीफ़ और मुसीबत से आप लोगों को दूर रखे। अल्लाह हाफ़िज़।